गांव के घर में रहने वाले बच्चे और उसके दोस्तों ने जंगल घूमने का फैसला किया। वे आपस में अच्छे दोस्त थे। रास्ते में बड़े पेड़ के नीचे आराम करते हुए दोस्तों में अपनी अपनी खासियत की बात चली और थोड़ा मजाक भी हुआ। जंगल में शेर के सामने चूहे ने शेर की मूंछ उतर कर ध्यान भटकाया, जबकि कुत्ते, गधे और बिल्ली ने सहयोग से बच्चा बचाया। सुरक्षित लौटने पर बच्चे ने सभी को